السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. لاسٹ کلاس میں ہم نے ٹاپکس کا ریویژن شروع کیا تھا. جس حد تک مجھے یاد ہے ہم نے حدیث دیکھ لی تھی کیا ہوتی ہے، اس کے علاوہ اثر خبر کو بھی دیکھ لیا تھا، مستر الحدیث کے بارے میں بات کی تھی، پھر حدیث کی قبولیت کی شروط ڈسکس کی تھی، اور پھر ہم پہنچے تھے کہ جب وہ قبول شروط پوری نہ ہو رہی ہوں تو جو اسباب الرد تھے کہ کس وجہ سے حدیث کو رد کیا جاتا ہے، اور اس میں ہم پہلا ریزن دیکھنا شروع ہوئے تھے کہ رد کرنے کی ایک وجہ ہوتی ہے اگر اس حدیث کی سند میں کوئی کلام ہو تو، یا سند میں کوئی ڈیفیکٹ ہو، سند میں کچھ ایشوز ہوں. اور پھر اس میں ہم نے دیکھنا شروع کیا تھا سب سے پہلے مرسل کو. تو مرسل میں کیا ایشو ہوتا ہے، کیا ڈیفیکٹ ہوتا ہے مرسل میں؟ جی، مرسل حدیث کون سی ہوتی ہے یا مرسل سند کون سی ہوتی ہے؟ جس میں صحابی مسنگ ہو، ٹھیک ہے، جس میں تابعی جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ روایت کر دیں، اور تابعی نے جن صحابی سے اس حدیث کو اخذ کیا ہے ان کا ذکر نہ ہو، تو یہ روایت مرسل کہلاتی ہے. بالکل صحیح. اس کے علاوہ سقط کی کون سی قسم تھی، کہ سند میں سقط کس طرح کا اور آ سکتا ہے، کس طرح کا بریک آ سکتا ہے؟ ایک مرسل ہو گئی، دوسری کون سی قسم تھی؟ معضل. ٹھیک ہے جی، معضل. معضل کون سی ہوتی ہے؟ جی، معضل سند کون سی ہوتی ہے؟ نہیں، راوی کے کذاب ہونے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ابھی سند میں جو ڈیفیکٹ ہے اس کی ہم بات کریں. جی، جب دو راوی کنٹینیوسلی ڈراپ ہو جائیں سند میں سے، سند کے بیچ میں سے، درمیان میں سے، ایسا ہو کہ دو راوی جو ہیں وہ کنزیکٹیولی ڈراپ ہو جائیں، دو یا دو سے زیادہ راوی، تو پھر وہ معضل کہلاتی ہے. صحیح. اور انہوں نے کون سا مینشن کیا تھا؟ اور انہوں نے مینشن کیا تھا معلق. معلق کون سی ہوتی ہے؟ جہاں پہ جو سخت ہے، ڈراپ ہے، وہ محدث کی سائٹ سے ہونا شروع ہو. ٹھیک ہے، محدث کی سائٹ سے اگر سخت ہونا یا انقطاع آنا شروع ہو تو پھر وہ معلق کہلاتی ہے. اگر صحابی والی سائٹ سے انقطاع آ رہا ہے تو مرسل، محدث والی سائٹ سے آ رہا ہے تو معلق، بیچ میں دو کنزیکٹو آ رہے ہیں تو معضل، اور پھر منقطع کیا ہوتی ہے؟ جو ان کے علاوہ کسی بھی طرح کا، بیچ میں کوئی ایک راوی چلے گیا، بیچ میں کوئی دو راوی جا رہے ہیں لیکن وہ کنٹینیوسلی نہیں ہے، تو پھر وہ پھر منقطع کہلائیں گے. ٹھیک ہے. اور جنرلی یعنی تمام، بائی ڈیفالٹ یہ تمام جو انقطاع ہیں یہ سند کو ویک کر دیتے ہیں، اس کو ضعیف کر دیتے ہیں، اور ایسی جو سند ہے وہ پھر قبول نہیں کی جاتی. لیکن ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ان میں کچھ ایکسیپشنز ہوتی ہیں، جیسے مرسل میں مرسل صحابی کی ایک بہت بڑی ایکسیپشن ہے، اس کے علاوہ کچھ کبار تابعین ہوتے ہیں، ان کی جو مرسل روایات ہوتی ہیں ان کے لیے علماء نے ایکسیپشنز رکھی ہیں. پھر معلق میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ کچھ معلقات ایسی ہیں جو کہ کسی ایسے محدث کی ہیں جن کو پھر دوسروں نے تحقیق کر کے ان کی اسناد کو کمپلیٹ کر کے بھی بیان کیا ہے، تاکہ ہم یعنی ان کی جو معلقات ہیں ان کو بھی قابل حجت مانا جا سکے.
ठीक है जी, ये थे सारे सख्त जो कि जाहिर होते हैं, और सख्त दूसरे होते हैं जो थोड़े से खुफिया होते हैं, सख्त सख्त अल खफी, वो कौन कौन से होते हैं? तदलीस, जबरदस्त, एक होता है तदलीस और दूसरा मुरसल अल खफी, सही, मुरसल अल खफी और तदलीस। मुरसल अल खफी क्या होता है? मुरसल अल खफी किस चीज को कहते हैं? इरसाल हो लेकिन खुफिया तौर पे, इसमें क्या खुफिया क्या होता है? इसमें सिमा साबित नहीं होता, ठीक है, या सिमा साबित नहीं होता या मुलाकात भी साबित नहीं होती, या अगर मुलाकात होगी तो सिमा साबित नहीं होगा, यानी जो रावी किसी शेख से बयान कर रहा है असल में उसने उस शेख से कभी जो है हदीस कोई भी हासिल नहीं की है, यानी वो उन शेख का कभी स्टूडेंट नहीं रहा है, लेकिन वो उनका हम आसर है, और कभी ऐसा भी होगा कि उनकी मुलाकात भी साबित होगी, तो सुनने वाले को ऐसा लगेगा कि चूंकि ये दोनों हम जमाने के हैं और चूंकि इन दोनों की मुलाकात भी साबित है, तो हो सकता है कि इस रावी ने इन शेख से उस हदीस को अखज किया हो, लेकिन हकीकत में उस रावी ने उन शेख से कोई हदीस भी अखज नहीं की होती, सिर्फ हम आसर होते हैं, यानी एक टाइम में एग्जिस्ट किए होते हैं और कभी मुलाकात भी साबित होती है, दोनों एक दूसरे से मिले भी होंगे, लेकिन वो रावी असल में उन शेख के स्टूडेंट नहीं होते, ये होती है मुरसल खफी। और तदलीस क्या होती है? ठीक है, तदलीस का असल मकसद जो होता है वो सनद के ऐब को छुपाना होता है, ठीक है, सनद में किसी भी तरह का ऐब हो सकता है, उसको एक तरीके से छुपाया जाता है, या फिर सनद को एक ऐसे तरीके से बयान किया जाता है जिससे वो अपनी हकीकत से ज्यादा अच्छी लगे, मतलब आप समझ लें कि सनद का मेकअप कर दिया जाता है, ठीक है, सनद जैसी है उससे ज्यादा अच्छी लगे। अब इसमें मुख्तलिफ तरह की होती है, एक होती है तदलीसुल इस्नाद, उसमें हमने क्या देखा था कि क्या किया जाता है, उसमें रावी कभी कोशिश क्या करता है कि बीच में से एक वास्ते को हटा दे, अगर मेरे जो शेख हैं मैं अपने शेख का भी स्टूडेंट रहा हूं, तो मैं सनद में से अपने शेख को हटा देता हूं और डायरेक्ट उनके शेख से हदीस को बयान करने की कोशिश करता हूं, ठीक है, मैंने एक हदीस अपने एक शेख से सुनी और मैंने दूसरी हदीस उनके शेख से सुन ली थी, ठीक है, पहली हदीस मैंने अपने शेख से सुनी और दूसरी हदीस मैंने उनके शेख से भी सुन ली है, तो अब क्या हुआ कि मेरे ये दोनों शेख बन गए, लेकिन एक हदीस जो है वो मुझे डायरेक्ट बड़े से मिली है और एक हदीस बीच में एक वास्ते से मिली है, तो मैं दोनों हदीसों के लिए क्या कर लूं, या जिस हदीस में वास्ता भी है उसमें भी मैं क्या कर लूं, क्योंकि लोगों को तो पता है कि मैं उनका भी स्टूडेंट रहा हूं, तो मैं हदीस को ऐसे बयान करता हूं जिससे ऐसा लगे कि ये दूसरी हदीस ही मैंने डायरेक्ट उनसे ली थी और बीच में कोई वास्ता नहीं था, यानी बीच में से किसी को हटा दिया मैंने। कभी ऐसा भी हो सकता है कि बीच में वो रावी जयीफ हो जिसकी वजह से मैं नहीं चाह रहा कि मैं उनका जिक्र करूं, कभी ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी सनद को ज्यादा बेहतर दिखाने के लिए कि मेरी सनद ज्यादा आली है, यानी इसमें कम रुआत हैं, कम बीच में वास्ते हैं, ये भी वजह हो सकती है, ठीक है, यानी जिनसे तदरीस इस्नाद में आमतौर पे क्या होगा कि जिनसे वो रिवायत कर रहे हैं उनसे मुआसरत भी साबित हो, मुलाकात भी साबित हो, लेकिन ये जो पर्टिकुलर हदीस है ये ना सुनी हो, दूसरी हदीसें सुनी होंगी, ठीक है, और दूसरी जो ऑनलाइन उन्होंने बताया है वो तदलीस शुयूख के शेख को किसी ऐसे नाम से जिक्र करना जिससे वो मारूफ और मशहूर ना हो, कोई उनकी ऐसी कुनियत बयान कर देना, कोई ऐसा लकब बयान कर देना जिससे जाहिरी तौर पे ऐसा लगे कि ये कोई और शख्स है, ठीक है, मैं एक ही टीचर से एक ही शेख से 10 रिवायात करूं तो ऐसा लगेगा कि मैंने सारा इल्म इन्हीं से लिया था, तो इसकी बजाय मैं क्या करता हूं कि मैं 5 रिवायात उनके नाम से करता हूं और 5 रिवायात उनके लकब से करता हूं या उनकी कुनियत से करता हूं, ठीक है, या उनके जैसे हमारे यहाँ निकनेम होता है कि निकनेम से कर दूं अगर, तो उससे क्या क्या लगेगा कि मैं 2 अलग टीचर से 5-5 रिवायतें ली हैं,
तो उसमें ऐसा लगेगा कि मेरे शुयुख ज्यादा हैं। कभी ये वजह भी हो सकती है, कभी किसी के नाम को छुपाना भी हो सकता है, और भी रीजंस हो सकते हैं। ठीक है, तो तदलीस में क्या हो रहा होता है कि जाहिरी तौर पे तो ऐसा लग रहा होता है कि सनद मुत्तसिल है। क्यों? क्योंकि जिनसे मैं रिवायत कर रहा हूं उनसे, उनका मैं स्टूडेंट रहा हूं। ठीक है, लेकिन मैं सनद में कुछ ऐसी तब्दीली कर रहा होता हूं जो कि मैं जाहिर नहीं होने दे रहा होता कि इसमें ये कोई इशू आ रहा है। किसी शख्स को मैंने अगर हटा दिया लेकिन सीगा ऐसा इस्तेमाल किया जिससे मैं सराहत से झूठ नहीं बोल रहा, मैं ये कहूं कि उनसे रिवायत आई है या उन्होंने कहा, मैंने ये नहीं कहा कि मैंने उनसे सुना, उन्होंने कहा, तो बात तो सही है कि उन्होंने कहा, लेकिन मैं जाहिरी तौर पे इंप्रेशन ऐसा दे रहा हूं कि मैंने सुना, लेकिन मैं अल्फाज ये इस्तेमाल नहीं कर रहा। तो इसमें इस तरह का जो है एक तरीके से खुफिया धोखा है एक तरीके से। बोर्ड पर आज सच्ची बात है हिम्मत नहीं हो रही, माजरत के साथ। वैसे ये नोट्स में भी हमने चीजें लिखी हुई हैं तो उसमें भी आप देख लीजिएगा, आज के लिए थोड़ा सा एक्सक्यूज कर लें प्लीज। अच्छा, मुदल्लिसीन का कायदा क्या होता है, तदलीस के हवाले से क्या रूल है? मुदल्लिस जो होते हैं, नो इश्यूज, कोई ऐसी बात, बाय डिफॉल्ट मुदल्लिस या मुदल्लस रिवायत जो है वो कबूल नहीं की जाती। कुछ मुदल्लिसीन ऐसे होते हैं जो यानी जो वैसे काबिल कबूल होते हैं, तो वो अगर अगर सराहत के सीगे के साथ हदीस को बयान करें, यानी वो ऐसा सीगा इस्तेमाल ना करें जिसमें एहतमाल हो, बल्कि वो सराहत से अगर कहें कि हाँ मैंने सुना या मैंने देखा, तो फिर उनकी रिवायत को कबूल किया जाता है। लेकिन अगर वो गैर सरीह सीगे इस्तेमाल कर रहे हो, जैसे वो कहें कि उनसे रिवायत आई है या उन्होंने कहा, तो फिर उनकी रिवायत जो है वो एक्सेप्ट नहीं की जाती। अगर सिका रुवात हो तो उनकी तो मुदल्लस रिवायात को भी कबूल किया जा सकता है, किया जाता भी है। ठीक है, लेकिन आम तौर पे जनरली क्या है कि बाय डिफॉल्ट तदलीस जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है, और तदलीस जो है वो एक ऐब है, एक सख्त है, जिसकी वजह से रिवायत जो है वो ज़ईफ हो जाती है। ठीक है जी, तो हदीस को रद्द करने की वजूहात में से पहला जो मेजर रीजन था कि सनद में किसी तरह का ब्रेक आ रहा हो। अब वो ब्रेक जाहिर भी हो सकता है, जैसे कि मुरसल, मुअल्लक, मौदल और मुनक़ते, या फिर वो सख्त जो है वो खुफिया भी हो सकता है, जैसे कि तदलीस में या फिर मुरसल खफी में। ठीक है, उसके अलावा हदीस को कबूल ना करने की वजूहात जो होंगी उनका ताल्लुक किससे होगा? उनका ताल्लुक किसी पर्टिकुलर रावी से होगा। ठीक है, अब वो रावी के दो चीजों में किसी तरह का इश्यू हो सकता है, या तो रावी की किस में इश्यू होगा, या तो रावी की अदालत में इश्यू होगा, या फिर रावी के जाब्ते में इश्यू होगा। अदालत से क्या मुराद होती है? उसके उसका मुसलमान होना, उसका कैरेक्टर अच्छा होना, उसका नेकोकार होना, गुनाहों से बचना, ठीक है, अच्छी आदत अपनाना। और जाब्ता क्या होता है? उसका हदीस को महफूज करना। ठीक है, तो क्या वजह हो सकती है या क्या ऐसा तान हो सकता है रावी की अदालत में जिसकी वजह से उसकी हदीस को कबूल ना किया जाए? सबसे बड़ी वजह क्या होती है हदीस के उसमें कि एक रावी की बात को कबूल ना किया जाए? अगर वो झूठ बोले। ठीक है, अगर वो कज़ाब हो, काजिब हो, और झूठ खासकर किस में बोले? अगर वो हदीस के मामले में झूठ बोल दे, तो फिर इनकी रिवायात कैसी होती है? मौजू अगर रावी हदीस में झूठ बोले तो फिर उस रावी की रिवायत जो है वो मौजू करार दी जाती है। ठीक है, यानी मौजू वो रिवायत होती है जिनकी सनद में कोई भी एक ऐसा रावी आ जाए जिसका हदीस के मामले में झूठ बोलना साबित हो। ठीक है, और अगर हदीस में झूठ साबित ना हो लेकिन दुनियावी मामलात में झूठ साबित हो, ठीक है, तो फिर उस रीजन को क्या कहा था? मुत्तहम बिल कज़ब। मुतहम बिल। ठीक है, कि इन पे झूठ की तोहमत है। तोहमत क्या है? यानी तोहमत सिर्फ उर्दू वाला तोहमत नहीं है ये, कि उनसे दुनियावी मामलात में या तो झूठ साबित है या फिर वो कोई ऐसी रिवायत बयान करते हैं जो उनके अलावा कोई और बयान नहीं कर रहा, और ये रिवायत जो है वो दीन के अमूमी मिजाज से जो है वो मुखालिफ लगती है। ठीक है, यानी वो कोई ऐसी रिवायत बयान कर रहे हैं जो कि जाहिरी तौर पे लग रहा है कि ये दीन
में ये बात नहीं होगी, और उनके अलावा कोई और ये बात कर भी ना रहा हो, उनके अलावा ये रिवायत कोई और ला ना रहा हो। अब इसे इनका झूठ साबित तो नहीं हो रहा, लेकिन इंडिकेशन इसी की तरफ जा रही है कि ये बात झूठी है। ठीक है, तो इन दोनों केसेस में ऐसे जो रावी होंगे उनकी रिवायत को छोड़ दिया जाएगा और उसको टाइटल क्या मिलेगा ऐसी रिवायत को, मतरूक का। ठीक है, मतरूक रिवायत जिसमें कोई ऐसा शख्स हो जो कि मुत्तहम बिल कज़ब हो। सही, मौजू रिवायत वो नहीं होती जो घड़ी हो, जी मौजू रिवायत वही होगी ना जिसमें कोई झूठा शख्स हो। तो जब एक सनद में कोई शख्स झूठा आ गया तो इसका मतलब है कि हमारा दिमाग अब इसी तरफ जाएगा कि इन्होंने इस हदीस में कोई झूठ घड़ा है। मौजू का वर्ड जो है वो वजह से निकला है, वजह किसी चीज को घड़ना, इसका एक माना इफ्तरा यानी कोई बात अपनी तरफ से बयान करना या घड़ लेना। ठीक है जी, तो या तो वो हदीस में झूठ बोले या फिर वो दूसरे मामलात में उनका झूठ साबित हो। झूठ के अलावा और क्या अदालत में नुक्स हो सकता है? अदालत में और किस तरह का नुक्स हो सकता है? फिस्क, फिस्क के वो गुनाह का इर्तिकाब करते हो। ठीक है, और अगर एक रावी जो है वो गुनाह का इर्तिकाब करते हो, फासिक हो, तो फिर उनकी रिवायत को एक्सेप्ट नहीं किया जाता। और उनकी रिवायत को किस कैटेगरी में डाला जाता है, उसको वर्ड यूज मुनकर, मुनकर, मुनकर रिवायत हो जाएगी जिसकी सनद में ऐसे रुवात हो जो के फासिक हो। ठीक है, और अदालत में क्या इश्यू हो सकता है? झूठ हो गया, गुनाह हो गया, जहालत हो, यानी रावी के बारे में हमें मालूम ना हो। फिर जहालत जो है वो दो तरह की हो सकती है। एक ये है कि हमें शख्स का ही नहीं पता कि ये शख्स कौन है, और आमतौर पर ऐसा कब होता है कि हमें शख्स का ही ना पता हो, जब उससे कोई और रिवायत ही ना कर रहा हो। ठीक है, अगर एक शख्स से सिर्फ मैं ही रिवायत कर रहा हूं, किसी को पता ही नहीं है कि वो कौन है, तो ऐसा शख्स क्या कहलाता है? मजहूलुल ऐन। ठीक है, मजहूलुल ऐन के ये एक ऐसा रावी है जिससे किसी और ने रिवायत ही नहीं की, तो हमें उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है कि ये शख्स था कैसा। और दूसरी क्या सूरत हो सकती है कि वो मजहूलुल हाल हो, कि उनसे एक से ज्यादा ने रिवायत तो किया हो लेकिन उनके बारे में किसी ने ये ना कहा हो कि हाँ ये शख्स आदिल है, यानी उनकी तादील ना की गई हो, उनके बारे में किसी ने ये ना कहा हो कि भाई ये शख्स सिका है, ये शख्स ऐसे हैं जिनसे हदीस को लिया जा सकता है। ठीक है, तो जहालत जो है वो एक और रीजन है कि अगर किसी रावी की ये रावी की अदालत में क्यों प्रॉब्लम है, क्योंकि रावी के बारे रावी की अदालत साबित नहीं हो रही इसमें। जब रावी के बारे में पता ही नहीं है तो हमें पता ही नहीं है कि वो शख्स कैसा था, वो नेक था भी या नहीं था, फिस्क फजूर का इर्तिकाब तो नहीं करता था, हमें पता ही नहीं है। पांचवा रीजन झूठ हो गया, इत्तेहाम बिल कज़ब हो गया, फिस्क हो गया, जहालत हो गई, और तान में अदालत में एक और इशू क्या हो सकता है कि अगर रावी बिदत का इर्तिकाब करते हो। ठीक है, मुब्तदे हो, अगर रावी जो है वो बिदत का इर्तिकाब करते हो, अगर रिवायत अगर उनकी बिदत ऐसी हो जो कि कुफर का सबब बने, या वो ऐसी बिदत हो जिसकी उलमा ने तकफीर की हो, या उसकी बुनियाद पे किसी को काफिर करार दिया जाता हो, तो ऐसे शख्स की तो रिवायत बिल्कुल कबूल ही नहीं की जाएगी, क्योंकि अदालत में जो पहली कंडीशन थी वो क्या थी कि मुसलमान हो। ठीक है, तो अगर कोई ऐसी बिदत आ जाती है तो फिर उसकी रिवायत तो कबूल नहीं की जाएगी, लेकिन अगर कोई ऐसी बिदत हो उनकी जो कि फिस्क के दर्जे तक की हो, ठीक है, तो फिर उनकी रिवायत जनरली कबूल की जाएगी या नहीं की जाएगी? ठीक है, वैसे ये होगा कि यानी जहन इसी तरह जाएगा कि इनकी रिवायत कबूल नहीं की जानी चाहिए, लेकिन हम किस वक्त कबूल करेंगे, जब उनकी रिवायत जो है वो उनकी बिदत के हवाले से ना हो, और दूसरी एक कंडीशन जो कुछ मुहदिसी ने लगाई है कि वो अपनी बिदत की तरफ बुलाने वाला ना हो, यानी अपनी बिदत का दाई ना हो। ठीक है, और अगर रिवायत उनकी बिदत के हवाले से ही है तो फिर तो बिल्कुल कबूल नहीं की जाएगी। ठीक है जी, तो ये पांच रीजंस हो गए जो अदालत के हवाले से है, झूठ, तोहमा बिल कज़ब, फिस्क, जहालत वल बिदा। फिर कुछ और ऐसे रीजंस होंगे जिसका ताल्लुक किससे होगा, रावी की
अगर वो रिवायत सही हो मगर बीच में कोई झूठा रावी आए, अगर देखिए अगर कोई सनद ऐसी हो जिसमें कोई झूठा रावी हो और उसका मतन ऐसा हो जो कि किसी और सनद से साबित हो रहा हो, मिसाल के तौर पे एक ही रिवायत है, एक ही मतन है, उसकी दो असनाद है, ठीक है, दो सनद है, एक सनद बिल्कुल सही है जिसकी वजह से हमें ये तो तसल्ली हो गई कि मतन सही है, लेकिन दूसरी जो सनद है उसमें कोई रावी जो है वो झूठा है, तो फिर हम उस सनद को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। जो मतन है, मतन को अगर सही मानेंगे भी तो इस सनद को नहीं मानेंगे, क्योंकि झूठे शख्स की, और खासकर अगर उसका हदीस में झूठ साबित हो तो फिर तो उसकी किसी बात को भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उस मतन को क्यों एक्सेप्ट किया जा रहा है? क्योंकि वो किसी और सही सनद से साबित है। अगर उस सही सनद से साबित ना होता तो फिर इस मतन को भी एक्सेप्ट ना किया जाता। यानी देखें, ये फिर एक पूरा मौजू है, यानी पूरा एक सब्जेक्ट होता है वजह का, कि कभी ऐसा होगा कि जाहिरी तौर पर तो ऐसे लगेगा कि बात तो बहुत अच्छी है, ठीक है, कि ना दीन के मुखालिफ है बल्कि उसमें तो नेक अमल की तरफ रगबत भी की जा रही है वगैरह वगैरह, लेकिन अगर कोई ऐसी रिवायत हो, मौजू रिवायत हो जो सही असनाद से बिल्कुल साबित ना हो रही हो, तो उसको शरीयत का हिस्सा नहीं माना जाता, ठीक है, बल्कि ये एक गुनाह का काम है। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि जिसने मुझ पे झूठ बांधा तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये शर्त नहीं लगाई थी कि वो झूठ जो है वो अच्छा हो या बुरा हो, आपने मुचलकन कहा कि जिसने मुझ पे झूठ, यानी जिसने मुझसे झूठ एसोसिएट किया, मेरी तरफ उसकी निस्बत की, यानी झूठ किस तरह एसोसिएट किया जाएगा कि भाई मैं कहूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात कही और वो बात आपने हकीकतन ना कही हो। इसी तरह हम अल्लाह ताला के बारे में झूठ किस तरह, यानी उनकी तरफ निस्बत कर सकते हैं कि हम कहें कि भाई अल्लाह ने ये कहा है और हकीकतन में अल्लाह ने ना कहा हो। अब उससे ये फर्क नहीं पड़ता कि वो बात जाहिरी तौर पर अच्छी थी या बुरी थी, ठीक है, तो जैसी ही बात हो उसको उस वक्त फिर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। जहालत में मजहूलुल हाल का ये बताया था कि जहालत दो तरह की हो सकती है, एक है मजहूलुल ऐन और एक है मजहूलुल हाल। मजहूलुल ऐन का मतलब भी होता है, मिसाल के तौर पे मैं अगर आपको कहूं कि मैंने जो है वो किसे, मैंने जहांगीर से रिवायत सुनी है और आप में से कोई जहांगीर को जानता ही ना हो, तो आपके लिए तो वो शख्स एक तरीके से एग्जिस्ट ही नहीं करता, यानी आपको उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। तो जब हदीस में ऐसा होता है कि किसी रिवायत में कोई एक ऐसा शख्स आता है जिसका मुहद्दिसीन ने कभी सुना ही नहीं है, जिसके बारे में, जिससे कोई और कभी रिवायत कर ही नहीं रहा, तो वो तो शख्स बस एक नाम ही है, उसके पीछे कोई कोई शख्सियत तो है नहीं, ठीक है। तो ऐसे ऐसी जहालत को कहते हैं जहालतुल ऐन या मजहूलुल ऐन, कि उसकी जात ही नहीं पता कौन है, सिर्फ हमारे पास एक नाम है, कोई और शख्स ऐसा नहीं है जो उसके बारे में हमें कुछ बता सके। अगर किसी और शख्स ने उसको देखा है, मिसाल के तौर पर दो लोग हैं, एक मिसाल के तौर पे एक मदीना में एक मक्का में, और दोनों कहते हैं कि हाँ हमने उससे रिवायत ली है, तो कम से कम क्या है कि एक और शाहिद तो आ रहा है कि हाँ ऐसा कोई शख्स एग्जिस्ट करता है, तो वो शख्स तो अब मालूम हो गया, लेकिन उसका अगर हाल ना मालूम हो, हाल से मुराद क्या है हमारे कॉन्टेक्स्ट में, कि उसका कोई ऐसा रीजन जिसकी वजह से उसकी रिवायत को कबूल किया जाए, ठीक है, यानी उसकी अदालत साबित हो, तो फिर उसका मतलब है कि उसका हाल हमें मालूम है। अब वो अच्छा हाल भी हो सकता है, बुरा हाल भी हो सकता है, लेकिन अगर कुछ भी नहीं पता तो फिर हम कहेंगे मजहूलुल हाल, यानी एक ऐसा शख्स जिसके बारे में मुहद्दिसीन का या फिर इल्मुर रिजाल के जो उलमा है उनकी कोई कोई कलाम ही ना हो उस शख्स पे, कोई बात ही ना हो उसके हवाले से, यानी आप उनकी बुक्स में सर्च करें तो आपको उस शख्स का नाम ही, अगर नाम मिले भी तो सिर्फ इतना मिले कि इनसे जो है वो इन्होंने और इन्होंने रिवायत की है, बस कुछ नहीं पता कहाँ पैदा हुए, कैसे थे, मामलात कैसे थे, इल्म के एतबार से कैसे थे, तो ये जो है फिर मजहूलुल हाल कराएंगे, ठीक है जी। जब्त के हवाले से या जब्ते के हवाले से कैसी कैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं या कैसे डिफेक्ट्स हो सकते हैं? एक तो ये है कि बहुत बड़ी बड़ी मिस्टेक्स करते हो, ठीक है, यानी ऐसे मामलात में मिस्टेक्स आ जाती हो जहां पे एक आम शख्स से बोले कि भाई इतना तो हमें भी बताया कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, यानी एक ब्लंडर्स हो रहे हो, ठीक है। दूसरा गफलत हो, गफलत किस चीज में हो? जब्त में। जब्त जब्त कितनी तरह का था? दो तरह का, एक था जब्तुल किताबा किताब में, और एक था जब्तुल सदर के यानी याद करना। इसमें गफलत किस तरह की हो सकती है? अगर किताबा हो तो किताबत में किस तरह की गफलत हो सकती है? अगर किताब में लिखते वक्त भी सही अटेंशन नहीं थी, ठीक है, इंक फैल रही है, कॉपी
कौन सा पेज आगे था कौन सा पेज पीछे था, उस्ताद ने कब बोलना शुरू किया, कब किसी और की बात आ गई, कब कुछ कुछ इसमें डिफ्रेंशिएट नहीं करे, तो ये भी गफलत है। लिख लिया फिर उस किताब को प्रोटेक्ट नहीं किया, जिस चीज से बचाना चाहिए था नहीं बचाया, ये भी एक गफलत है। अगर याद करने की बात करें, सही तरीके से सुन ही नहीं रहा, अगर एक शख्स एक जगह एक महफिल में बैठा है, एक मजलिस में बैठा है, मुहद्दिस कोई हदीस बयान कर रहा है, उसकी अटेंशन इधर उधर थी, ये भी गफलत है। अगर याद करने में, मिसाल के तौर पे याद करने का फिर एक क्या होता है कि आमतौर पर हमें रिवाइज करना पड़ता है, और उसने कभी रिवाइज ही नहीं किया, 5 साल बाद वो आगे वो रिवाइज बयान कर रहा है, कहीं 5 साल बाद में, 5 साल पहले मैंने बात सुनी थी, तो ये भी एक तरह की गफलत है। तो अगर फहश गलत हो या फिर कसरतुल गफला हो, तो फिर उनकी रिवायत को भी क्या टाइटल मिला था, मुनकर रिवायत हो। ठीक है जी, और क्या इशू था जब्त में? रावी को क्या हो जाए, वहम हो जाए। ठीक है, रावी को वहम हो जाए कि वो एक गलत बात को सही समझ बैठे, ठीक है, गलत बात को सही समझ बैठे, और वो उसको यानी उसमें शक में ना हो। कभी अगर रावी शक में होते हैं तो वो बयान कर देते हैं, ठीक है, जैसे आपने कभी कुछ रिवायत में देखा हो कि वो एक वर्ड बोलते हैं और फिर उसके बाद कहते हैं औ हादा। मिसाल के तौर पे एक वो जो हदीस है कि किसी नमाजी शख्स के आगे से गुजरना जो है, उसमें जो बयान है, मुझे हदीस इतना याद नहीं है, तो उसमें उन्होंने कहा कि या तो 70 दिन था या 70 साल था, शायद इस तरह की कुछ है, तो वो उन्होंने बयान कर दिया कि मुझे सही तरह याद नहीं है, यानी रावी शक में था लेकिन रावी ने अपना शक बयान कर दिया। शक बयान करने में क्या है कि उसने वाजे कर दिया कि भाई मुझे सही तरह याद नहीं है, ठीक है। लेकिन वहम में क्या होता है, वहम में वो शख्स अपनी बात को सही समझ रहा होता है लेकिन हकीकत में वो गलत होता है, और हमें कैसे पता चलता है कि हकीकत में वो गलत है, कुछ और रीजंस हो सकते हैं, कुछ और एक्सटर्नल फैक्टर्स हो सकते हैं, ठीक है, कभी हो सकता है कि मुहद्दिस को कोई और वजह मिल जाए, या कभी कोई किसी दूसरे शख्स की रिवायत हो सकती है, वो आके ये बयान कर दे कि भाई असल मामला इस तरह नहीं था, कभी उनको इस तरह का वहम हो सकता है कि मिसाल के तौर पर उनसे तारीखी गलती हो जाए, तारीखी गलती क्या है कि उनको याद ना हो कि कौन सा मामला पहले हुआ था कौन सा मामला बाद में हुआ था, या भूल जाए कि वो शख्स उस वक्त मुसलमान था भी या नहीं था, ठीक है, कभी ऐसा भी हो सकता है कि एक वाक्या हुआ था या नहीं हुआ था, वो भी सही तरह जहन में नहीं रहता, ठीक है। तो आमतौर पर वहम से रिलेटेड जो मिस्टेक्स होती है वो फिर इल्लत के अंदर आ जाती है, जिसको फिर मुअल्लल कहा था। जब्त में वीकनेस की एक और इंडिकेशन क्या होती है, किस तरह जाहिर होता है कि एक शख्स का जाप्ता कमजोर था? अगर उसका हाफजा कमजोर हो तो किस तरह पता चलता है कि इनका हाफजा कमजोर था? ठीक है, एक तो है कि हाफजा बुरा था, ठीक है, एक और तरीका क्या होता है कि अगर वो अपने से ज्यादा सिखा रुआत की मुखालफत कर रहे हो, ठीक है, तो उससे भी हमें पता चल जाता है कि भाई इनके जब्त में कुछ इश्यू आ रहा है, कि वो बात जो दूसरे किसी और तरीके से बयान कर रहे हैं और ये किसी और तरीके से बयान कर रहे हैं, या फिर एक वो रावी जो इनसे ज्यादा सिका है, मिसाल के तौर पर उनको लाख अहादीस याद है और इनको 10,000 अहादीस याद है, तो जिनको लाख अहादीस याद थी या जो एक मशहूर रहे हैं इस मामले में, इस फन में, वो बात अलग तरीके से बयान कर रहे हो, और ये जो कम मारूफ हैं या इनके बारे में कम उलमा ने जो है वो अच्छी बात की है या उनको सिखा करार दिया है और ये कोई अलग बात कर रहे हो, तो ये फिर मुखालफत में आ जाएंगे, मुखालफत उस सिखात। फिर मुखालफत उस सिखात की कुछ कैटेगरीज हैं, उनको बाद में देखते हैं। फिर एक था अगर हाफजा जो है वो बुरा हो। हाफजा बुरा का मतलब क्या है कि एक शख्स उसका उसको चीज सही तरह याद नहीं रहती, तो अब इसमें दो सिचुएशंस हो सकती हैं, एक ये कि उसका शुरू से ही हाफजा कमजोर था, कुछ लोग होते हैं पैदाइशी तौर पे या बचपन से ही हम देखते हैं कि उनका हाफजा इतना मजबूत नहीं होता, तो ऐसे शख्स की रिवायात जो है वो तो एक्सेप्ट नहीं की जाती, लेकिन कभी ऐसा हो सकता है कि पहले हाफजा सही हो लेकिन वक्ती तौर पे हाफजे में कुछ वीकनेस आई हो, किसी बीमारी की वजह से हो सकता है, उम्र की वजह से हो सकता है, कोई हादसा ऐसा हुआ हो जिसकी वजह से हो सकता है, तो ऐसे शख्स की रिवायत का फिर क्या हुक्म होगा? जब जब मालूम हो जाए कि किसी सिचुएशन के बाद हाफजे में इश्यू आया है, तब उनकी रिवायत एक्सेप्ट ना की जाए, लेकिन उससे पहले की जो है वो एक्सेप्ट की जाए, यानी जिसमें इख्तलात ना हो वो एक्सेप्ट की जाएंगी, लेकिन जहां पे पता चल जाए, मिसाल के तौर पे पता चल जाए कि भाई ये जब उस जगह पे गए थे तब से उनका हाफजा कमजोर हुआ था, या उन्होंने उस
गजवे में या उस जंग में या उस जिहाद में जब शिरकत की थी, कोई चोट ऐसी आई थी जिसके बाद उनका हाफजा कमजोर हो गया था, तो उससे पहले की रिवायत कबूल की जाएगी, उसके बाद की नहीं कबूल की जाएंगी। अभी हम यहाँ पे रुकते हैं इंशाल्लाह, फिर आगे अगर मौका मिला मैं आपको बताता हूँ। मैं ऑनलाइन एक सेकंड ब्रेक करूँ, ठीक है जी? जज़ाकुमुल्लाह खैर, सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। नमाज के बाद टाइम मिल नहीं सकेगा इंशाल्लाह, आपके शेख आ चुके होंगे तो फिर वही कंटिन्यू करेंगे, ठीक है जी? इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में आपकी बात।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، رواية الزمري عن أبيه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ ومسح على الخفين. سنيتي علي فرو عن أسامة بن زيد قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلال الأسواق فذهب لحاجته ثم خرج قال أسامة فسألت بلالا ما صنع، فقال بلال ذهب النبي صلى الله عليه وسلم لحاجته ثم توضأ فغسل وجهه ويديه ومسح برأسه ومسح على الخفين ثم صلى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، ये हदीस नंबर 119 यह अन जाफर इब्नि अम्र इब्नि उमय्यत अद-दमरी, यहीं से जाफर बिन अमर बिन अबू उमय्या, ये ताबी हैं जाफर, जो रिवायत करते हैं अपने वालिद अमर बिन उमय्या से। आवाज आ रही है सबको? जी आवाज आ रही है। आप जिन्होंने पर्सनल मैसेज किया है उनका कोई मसला होगा, बाकी सबको आ रही है आवाज। ठीक है, तो वो अपने वालिद यानी अमर बिन उमैया अद-दमरी से रिवायत करते हैं। अन्नहु रआ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवद्दअ, कि उन्होंने देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आपने वुजू किया, वमसह अलल खुफैन, और दोनों मोजों पर मसह किया। तो यह हदीस भी अलमसह अलल खुफैन में अपने मायने में बिल्कुल वाज़ह है। अगली जो हदीस है वो है अन उसामा तबनी ज़ैदिन, उसामा बिन जैद रदी अल्लाह अनहु से मरवी है। उसामा बिन जैद भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मारूफ और जलील कदर सहाबी हैं और आपके मुतबन्ना जैद रदी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं, और इनका एक खास इम्तियाज ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको
अपनी वफात से कुछ अरसा कबल एक गजवा के एक एक यानी जिहाद के लिए रवाना किया था। सहाबा की एक बड़ी जमात थी और उसके जो लीडर थे वो उसामा बिन जैद थे और उनकी उम्र उस वक्त 20 साल भी मुकम्मल नहीं थी, जिसको हम जैशे उसामा के नाम से याद करते हैं, जैशे उसामा। तो ये उनकी एक एक अजमत शान पर दलील है ये बात कि इतनी कम उम्र में बड़े बड़े सहाबा का लीडर बना के उसामा बिन जैद को रवाना कर दिया था। रवाना करने के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कुछ ही अरसे बाद इंतकाल फरमा गए थे, वो भी मदीना से कुछ ही दूर गए थे। तो जब उनको खबर मिली अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए तो वापस आ गए मदीना में। फिर वहां पर थोड़ा सा इख्तलाफ हुआ सहाबा का कि उनको भेजना चाहिए या नहीं भेजना चाहिए। तो सैयदना अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु ने फैसला किया कि उनको मैं भेज कर ही रहूंगा, ठीक है। और एक जुमला इरशाद फरमाया, अफउतीउहु हय्यन व असीही मय्यता, कि क्या तुम ये चाहते हो कि मैं अल्लाह के रसूल की आपकी हयात में तो इताअत करूं लेकिन जब आज आप हम में नहीं है, इंतकाल फरमा गए हैं, तो अब मैं उनकी मासियत शुरू कर दूं? तो ऐसा मैं हरगिज नहीं करूंगा। मा रदतु जैशन नफ़ज़हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उस लश्कर को वापस नहीं करूंगा जिस लश्कर को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाफिज कर दिया था और भेज चुके थे। ये उसामा बिन जैद रदियल्लाहु अन्हु से मरवी है ये हदीस। قال ابو कहते हैं دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلال الاسواف, दाखिल हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बिलाल अल अस्वाफ, अस्वाफ मकाम में। अमर बिन उमैया, जी हाँ, अमर बिन उमैया सहाबी हैं, यानी जाफर ताबी हैं और वो अपने वालिद अमर बिन उमैया से रिवायत कर रहे हैं। अमर बिन उमैया सहाबी हैं जी। 120 हदीस जो हम पढ़े, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बिलाल दाखिल हुए कहाँ? अल अस्वाफ, अस्वाफ मकाम पे। ये अल अस्वाफ ये एक जगह है जो कि हरम मदीना में ही थी। आप लोगों के पास अस्वाक है यानी सूक की जमा, कौफ है आखिर में। जिन नुस्खों में अस्वाक है ना, जैसे आपके पास है अल अस्वाका यानी जिसका माना है कि सूक की जमा यानी बाजार, तो अस्वाक चाहे हम बाजार के माने में लें या एक मुस्तकिल नाम किसी जगह का रख दें, तो इसके बारे में शारहीन ने कहा है कि ये नुस्खे में गलती है, ये अल अस्वाक नहीं है बल्कि आखिर में फा है, अल अस्वाफ। तो यानी आखिर में कौफ नहीं है बल्कि फा है, अल अस्वाफ। जी अस्वाफ हरम मदीना में, यानी मदीना का जो हरम है उसी के अंदर ही एक जगह थी जिसको हम अस्वाफ कहते थे। तो वहां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हुए। فذهب لحاجته, बस आप गए अपनी हाजत के लिए। ثم خرج, फिर बाहर आए यानी वो अस्वाफ जगह वहां से बाहर आए कजाए हाजत कर लेने के बाद। قال اسامه, اسامه ने कहा, فسألت بلالا, मैंने बिलाल رضي الله عنه से सवाल किया, ما صنع, क्या मतलब है इसका सना, क्या माना होता है यानी मा फ़अला, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर क्या किया। अब चूंकि
اسواف میں اللہ کے رسول اور بلال داخل ہوئے تھے، اسامہ بن زید داخل نہیں ہوئے تھے. تو جب وہاں سے واپس آئے تو اسامہ نے پھر بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا ما صنع، کہ اللہ کے رسول نے اندر کیا کیا. فقال بلال، تو بلال نے جواب دیا ذهب النبي صلى الله عليه وسلم لحاجته، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے اپنی حاجت کے لیے، قضاء حاجت کے لیے. صنع، صنع کا مطلب ما صنع، کیا مطلب اس کا بنے گا کہ آپ نے کیا کیا. صنع معنی ہوتا ہے فعل، کام کرنا. ما استفہامیہ ہے، ما استفہامیہ اور صنع جس کا معنی ہے فعل، کہ آپ نے کیا کیا. بلال رضی اللہ عنہ نے جواب دیا ذهب النبی صلی اللہ علیہ وسلم لحاجته، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے اپنی حاجت کے لیے، قضاء حاجت کی. ثم توضا، پھر وضو کیا. آگے وضو کا طریقہ جو تھا وہ بیان کیا. فغسل وجهه، چہرہ دھویا. ویدیہ، اور اپنے دونوں ہاتھ دھوئے. ومسح برأسه، اور اپنے سر کا مسح کیا. ومسح علی الخفین، اور دونوں موزوں پر مسح کیا. ثم صلى، پھر آپ نے نماز پڑھی. تو اس حدیث کا محل استدلال کیا ہے؟ ومسح علی الخفین، یہ اس باب میں لانے کا مقصد ہے. اس حدیث میں ایک مسئلہ یہ بھی ہمیں واضح ہو رہا ہے کہ صحابہ کرام کی حرص دیکھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی عمل ضائع نہ ہو، ہر عمل کی ہمیں نشاندہی ہو جائے اور ہر عمل ہمیں اللہ کے رسول کا پتہ چل جائے. دیکھیں تھوڑی دیر کے لیے اللہ کے رسول گئے تھے اسواف، لیکن اسامہ رضی اللہ عنہ نے اس بارے میں بھی بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے رسول نے اندر کیا کیا. تو ان کا یہ پوچھنا ما صنع کہ آپ نے کیا کیا، یہ صرف علم حاصل کرنے کے لیے ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمارے والا سوال نہیں ہے جو ہم لوگ کرتے پھرتے ہیں، فلاں کیا کر رہا ہے، فلاں کیا کہہ رہا ہے. صحیح ہے، اور خاص طور پہ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ گھر کے بچوں سے پوچھتے ہیں، گھر کے بچوں سے، چھوٹے چھوٹے بچے جن کو یہ تمیز یا اتنی عقل نہیں ہوتی بچوں کو کہ وہ اس بات میں تمیز کر سکے کہ کون سی بات بتانی ہے اور کون سی نہیں. تو ایسے بچوں سے جو لوگ سوال کرتے ہیں گھر کے اندرونی معاملات کے بارے میں، تو اس بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی سخت وعید ہے، بہت سخت وعید ہے. وہ من استمع الى حدیث قوم وهم له كارهون صب في اذنه الانوك يوم القيامه، کہ جو شخص کسی قوم کی بات کو ٹوہ میں لگ کر سنتا ہے. استماع، ایک ہوتا ہے سمیع سننا، اور ایک ہوتا ہے استماع. استماع کا معنی ہوتا ہے بہت غور سے سننا، جیسے ہے نا فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، غور سے سنو. تو کسی قوم کے کسی گھر والوں کی یا لوگوں کی باتوں کو ٹوہ میں لگ کے سنتا ہے تو صب فی اذنہ الانوک یوم القیامہ، قیامت کے دن اس کے کانوں میں سیسا پگلا کر ڈالا جائے گا، گرم لوہا پگلا کر اس کے کانوں میں ڈالا جائے گا. یہ نقصان ہے جو ہم میں بہت سے لوگوں میں عادت ہوتی ہے ٹوہ میں لگ کر جو ہے وہ دوسرے لوگوں کی باتوں کو سننے کی. اور اسی کی مثال میں شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے یہ مثال ذکر کی ہے کہ کچھ لوگوں میں یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے بچوں سے گھر کے حالات اور گھر کے معاملات پوچھتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں ایک شخص جھانک رہا تھا نا، ٹھیک ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یعنی ایک وار سے یعنی اس کو پیچھے کیا، ایک جیسے دھاری دار کوئی چیز ہوتی ہے. تو اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ جو شخص کسی گھر میں جھانک رہا ہو ایسے کہ وہ لوگ کیا کر رہے ہیں، تو صاحب بیت کے لیے جائز ہے اور حلال ہے یہ بات کہ اس شخص کی آنکھ پھوڑ دے. اتنی سخت وعید ہے ان معاملات میں. ٹھیک ہے، تو یہ معاملات ایک تو انسان کی عزت اور توقیر کے بھی منافی ہیں،
लोगों की बातों में और लोगों के घरों में घुसना, ठीक है, इज्जत के भी मुनाफी है और शरीयत के भी मुनाफी है। ये एक मुसलमान की आदत नहीं होती, मुसलमान की आदत होती है जैसे नबी सल्लल्लाहु की हदीस भी है, मिन हुस्नी इस्लाम अल-मरई तरकुहु मा ला यानीही, कि इंसान का जो इस्लाम है उसकी खूबसूरती इसी बात में कि वो हर उस चीज को छोड़ दे जो चीज उसके लिए ला यानी है, फजूल है, जिसमें उसका कोई फायदा नहीं है। तो ये एक मुसलमान की एक आदत होनी चाहिए। तो फायदा ना होने वाली चीज को छोड़ना है तो उस चीज को कितना ज्यादा छोड़ने की हमें जरूरत है, जो यानी हमारे भाइयों के जो ऐब की बातें हैं या मख्फी बातें हैं, ठीक है, छुपे हुए राज हैं, उनको जो है वो छोड़ने की किस कदर हमें जरूरत है। क्या ये वॉशरूम जैसी जगह है? उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु नहीं, उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु नहीं गए, नहीं वॉशरूम वाली जगह नहीं थी, मतलब आप ये कह सकते हैं कि एक बंद सा मकाम है, ये कह सकते हैं आप, या बंद सा मकाम ना भी हो तो माना कहने का ये है कि अल-अस्वाफ कोई वॉशरूम टाइप जगह नहीं थी, एक एक यानी बड़ी जगह थी जहां पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए। हमारे घर के पास जरूरतमंदों को पानी देने का इंतजाम है और लोग गेट से अंदर झांक रहे होते हैं तो क्या करना चाहिए? लेकिन ये मामला अलग है, उनका ये झांकना कोई आप लोगों के अयूब या सॉरी अयूब कह रहा हूं, आप लोगों के जो मख्फी मामलात हैं उनको जानना नहीं है, बल्कि उनकी अपनी एक जरूरत है, तो फकीर लोग इस तरह का काम करते रहते हैं, तो ये इस बात में शामिल नहीं है। ये ऐसा ना हो आप जाके उसकी आंख फोड़ दें कि जी शेख बदी ने कहा था तो आंख फोड़ देते हैं अब इसकी, ऐसा नहीं है, ये मामलात अलग है। अगली हदीस है, पढ़ ली थी अगली हदीस आप पढ़े। عن سعد بن ابي وقاص عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم انه مسح على الخفين اگے بڑھنا ہے عن سعد بن ابي وقاص عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في المسح على الخفين انه لا باس به ٹھیک ہے اگے عن المغيرة بن شعبة قال خرج النبي صلى الله عليه واله وسلم لحاجتي فلما رجع تلقيته بإداوتي فصببت عليه فغسل يديه ثم غسل وجهه ثم ذهب ليغسل ذراعيه فضاقت به الجبة فأخرجهما من أسفل الجبة فغسلهما ومسح على الخفين ثم صلى بنا آخر حديث بھی پڑھ لیں عن المغيرة بن المغيرة عن مغيرة عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم انه خرج لحاجتي فتبعه المغيرة بإداوة فيها ماء فصب عليه حتى فرغ من حاجتي فتوضأ ومسح الخفين جی ये हदीस नंबर 121, यहां से ये 1, 2, 3 और 4 हदीसें जो अभी पढ़ी हैं वही एक ही मफहूम है। साद बिन अबी वक्कास रदियल्लाहु अन्हु, ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलील कदर सहाबी हैं और इनका एक खास इम्तियाज है, वो क्या है, कौन बताएगा? एक खास इम्तियाज है इस सहाबी का, अशरा मुबशरा में से एक है। बारकअल्लाहु फीक, अशरा मुबशरा में से हैं, ठीक है, अशरा मुबशरा में से वाहिद हैं। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, अन्नहु मसहा अलल खुफ़ैन, कि बेशक आपने अपने मोजों पर मसाह किया। ठीक है, वाज़ह है, ये भी बाप से बिल्कुल यानी मुनासिबत रखने वाली हदीस है। अगली हदीस, अन साद इब्न अबी वक्कास अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल मस्ह अला अल-खुफ़ैन अन्नहु ला बास बिही, साद इब्न अबी वक्कास अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं फिल मस्ह अला अल-खुफ़ैन, मसह अला अल-खुफ़ैन के बारे में,
क्या रिवायत करते हैं, वो आगे है अन्नहु ला बस बिही। क्या मतलब है इसका ला बस बिही, कि इसमें कोई मसला नहीं है, जैसे हम कहते हैं इसमें कोई हर्ज नहीं है, यानी मौजों पर मसा करने के हवाले से साद बिन अबी वक्कास अल्लाह के रसूल से ये रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल ने इस बारे में ये फरमाया है कि इसमें कोई मसला और कोई हर्ज नहीं है, इसको बिल्कुल किया जा सकता है। देखें नबी अलैहिस्सलाम का ये फरमाना कि इसमें कोई हर्ज नहीं है, ये क्यों फरमाया आपने? जाहिर इसलिए फरमाया ना कि ये अल्लाह की तरफ से एक रुखसत है, ठीक है, तो अल्लाह की तरफ से जो दी हुई रुखसतें होती हैं उनको अपनाना चाहिए। बाज लोगों में तकवा का बड़ा हैजा होता है, वो अल्लाह ताला की रुखसतों को अपनाने से ज्यादा बेहतर ये समझते हैं कि उन रुखसतों को ना अपनाया जाए, ठीक है, उनका एक एक फरसूदा ख्याल होता है। मोजे पहने में मसा कर लो आप, नहीं जी हमें कोई भी मुशक्कत थोड़ी है, ठीक है, आराम से बैठे हैं घर में तो मोजे उतार के फिर पांव धोते हैं, तो कभी कभार आप यानी इसमें मसा अल खुफैन के बारे में अल्लाह के रसूल ने कहीं पर भी मुशक्कत को वजह नहीं बताया, ठीक है, तो माना उसको आप यानी किसी भी हाल में कर सकते हैं, चाहे आपको मुशक्कत है या मुशक्कत नहीं है, ठीक है, तो ला बस बिही कि इसमें कोई हर्ज नहीं है, आप बगैर किसी उजर के बगैर किसी मुशक्कत के भी कर सकते हैं। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अल्लाह ताला को ये बात पसंद है कि उसकी रुखसतों को अपनाया जाए, जिस तरह उसको ये बात पसंद है कि उसकी अजीमत वाले उमूर को अपनाया जाए। एक होती है रुखसत और एक होती है अजीमत, तो अजीमत जो है ना वो सबसे आला चीज होती है और रुखसत उससे हल्की चीज, कि अगर अजीमत को इख्तियार नहीं कर सकते तो रुखसत को इख्तियार कर लो। मसलन नमाज खड़े होकर पढ़ना ये अजीमत है, और अगर इंसान खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकता तो वो बैठकर पढ़ ले, बैठकर पढ़ना रुखसत है, ठीक है, तो अल्लाह ताला को रुखसतों का अपनाना भी पसंद है कि इंसान ये सोच के अपनाए कि अल्लाह ने मुझे रुखसत दी है, ठीक है, तो मैं इस तरह कर लूं। कसर नमाज भी, जी हाँ बिल्कुल, कसर नमाज की भी कुछ लोग जो है वो मुशक्कत के साथ उसको मुतय्यन कर देते हैं कि जी अगर मुशक्कत है तब कसर की जाए वगरना नहीं। बारिश, जैसे अल्लाह के रसूल ने बारिश में नमाजों को जमा किया तो ये एक अल्लाह के रसूल से साबित शुदा सुन्नत है, ठीक है, तो उसमें भी वो यानी ये बात ले आते हैं कि जी इसमें मुशक्कत नहीं है तो हम क्यों जमा करें, नहीं अल्लाह के रसूल ने किया तो आप करें, ठीक है, अल्लाह कोई बात पसंद है कि ये जो रुखसत वाले उमूर है उनको भी अपनाया जाए। सफर में जाते हैं तो वहां पे भी बिल्कुल ये जो कसर नमाज है उसको इख्तियार करना चाहिए, चाहे आपको सफर में मुशक्कत है या नहीं है। अगली हदीस है, यही नहीं, अगली हदीस यानी 123 जो है वो मुगीरा बिन शोबा रदी अल्लाहु अन्हु कौला, वो फरमाते हैं खरज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिहाजतिही, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले कजाए हाजत के लिए, फलम्मा रजा, जब आप लौटे, ये वही हदीस है मुगीरा बिन शोबा की जो आप बार बार पढ़ते रहे हैं, जब आप लौटे यानी कजाए हाजत से जब आप फारिग हुए और वापस आए, तलक्कैतुहु बिइदावतिन, मैं आपको मिला इदावा के साथ। इदावा किसे कहते हैं, पहले ही लफ्ज गुजर चुका है जी, नहीं याद, देख ले पीछे देख ले, कोई बात नहीं, इदावा वैसे कहते हैं पानी का एक बर्तन, ठीक है, तो तलक्कैतुहु बिइदावतिन, मैं आपको मिला पानी के एक बर्तन के साथ, फसबबतु अलैहि, मैंने आप पर बहाया, यानी बहाना शुरू किया और अल्लाह के रसूल उससे वजू करना शुरू हुए, फगसला यदैहि, आपने अपने दोनों हाथों को धोया, सुम्मा गसला वजहहु, फिर चेहरे को धोया,
ثم ذهب ليغسل ذراعيه پھر آپ شروع ہوئے اپنے بازوؤں کو دھونے فضاقت به الجبۃ کیا معنی ہے جبا تنگ تھا جبا تنگ پڑ گیا ٹھیک ہے فضاقت به الجبۃ جبا تنگ پڑ گیا اور دیگر روایات میں آپ نے پڑھا کم الجبا جبے کا جو آستین ہے وہ تنگ پڑ گیا ٹھیک ہے یہ اپنے جو مائک ہے نا وہ ذرا میوٹ کر دیں یہاں سے میں کر رہا ہوں ہو نہیں رہا پتہ نہیں کیوں ٹھیک ہے ہو گیا جی ثم ذهب پھر آپ شروع ہوئے لیغسل ذراعی تاکہ اپنے بازوؤں کو دھوئیں فضاقت به الجبۃ تو جبہ تنگ پڑ گیا ضاق یضیق جس کا معنی ہوتا ہے تنگ ہو جانا فاخرجهما من اسفل الجبۃ آپ نے ان دونوں ہاتھوں کو نکالا اپنے جبے کے نیچے سے اسفل نچلا حصہ فغسلهما آپ نے ان دونوں کو دھویا ومسح على خفیہ اور اپنے موزوں پر مسا کیا ثم صلى بنا پھر ہمیں نماز پڑھائی صلى کا معنی ہوتا ہے نماز پڑھنا لیکن وہی بات جب صلى کے آگے با لگا دیا گیا تو اب معنی ہوگا پڑھانا وہی متعدی بن گیا صلى بنا پھر ہمیں نماز پڑھائی اچھا یہ حدیث آپ نے پڑھی ہے یہ بار بار حدیث گزری ٹھیک ہے وہی حدیث ہے جس میں نبی علیہ السلام غزوہ تبوک کے موقع پر ایک جگہ پڑاؤ ڈالا تھا اور پھر قضاء حاجت کے لیے گئے اور مغیرہ بن شعبہ بھی ساتھ تھے تو اس حدیث میں آپ کو کوئی نئی چیز نظر آ رہی ہے جو دیگر احادیث میں مختلف ہے نماز پڑھائی جی نماز پڑھائی یہ مختلف ہے ثم صلى بنا پھر ہمیں نماز پڑھائی بارک اللہ فیک یہ وہ لفظ ہے جو دیگر احادیث سے مختلف ہے مختلف کا مطلب جو ہے نا یعنی بات جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اختلاف والی صورت دیگر احادیث میں کیا ہے نماز پڑھی کس کے پیچھے عبد الرحمن بن عوف کے پیچھے اور اس حدیث میں ہے کہ اللہ کے رسول نے ہمیں نماز پڑھائی تو اس بارے میں جو محققین نے کہا ہے وہ یہ کہ یہ حدیث سند انصاری صحیح ہے البتہ صلا بنا والے جو الفاظ ہیں یہ کسی راوی سے غلطی ہو گئی تو صلا بنا والے الفاظ یہاں پہ درست نہیں ہے باقی ساری حدیث بالکل درست ہے آخری حدیث جو آپ نے پڑھی ہے انل مغیرتی
رضی اللہ عنہ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ سے عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں. اچھا یہ سوال ہوا تھا ایک, جی سوال ہے کہ خواتین جو ہے جو ساکس پہنتی ہیں سکن والے, تو اس میں بھی مسا کیا جا سکتا ہے؟ جی اس میں بھی جو سب سے بہتر بات ہے وہ یہی ہے کہ اس پر بھی مسا کیا جا سکتا ہے. ہم اس کو کیا کہتے ہیں, ساکس کہتے ہیں یا کچھ اور کہتے ہیں؟ جی مطلب موزے کہتے ہیں نا ان کو یا کچھ اور کہتے ہیں؟ موزے کہتے ہیں نا, تو موزے پر مسا جائز ہے. تو ہر وہ چیز جس کو آپ موزہ کہہ سکیں اس پر مسا ہے. البتہ یہ آج کل جو ہے موزوں کی ایک صورت آئی ہوئی ہے, وہ جو کٹ ساکس ہوتے ہیں جوتوں کے اندر پہنے ہوتے ہیں, تو اس سے جو ہے وہ ٹخنوں کے نیچے تک ہوتے ہیں. تو اس بارے میں جو اصول بتایا علماء نے وہ یہ کہ وہ موزے جو ٹخنوں سے نیچے تک ہیں ان پر مسا نہیں ہے, اور ایسے موزے جن سے ٹخنے چھپ جائیں ان پر مسا کیا جا سکتا ہے. یہ اصول ہے. تو جیسے ابھی اس طرح کے جو ساکس آتے ہیں اینکل ساکس وغیرہ جو چھوٹے ہوتے ہیں ان پر بھی مسا کیا جا سکتا ہے, الا یہ کہ جو ٹخنوں سے نیچے ہیں جو بہت ہی زیادہ انویزیبل ساکس جس کو کہتے ہیں, جو جوتے جب پہنتے تو اس میں چھپ جاتے ہیں وہ, ٹھیک ہے, تو ان میں جو ہے ان پر مسا نہیں ہوگا. ٹخنے چھپے ہونا ضروری ہے. یہ ویسے ساری بات میں نے آگے کرنی تھی جہاں پہ وہ جوربین والا باب بھی آ رہا ہے, لیکن ابو چونکہ سوال ہوا تھا تو میں نے ابھی بتا دیا. اس کی کچھ شرائط بھی ہیں مسا کرنے کی, وہ سارا آگے آ رہا ہے. پاؤں دکھتا ہے اس میں, یہ کہہ رہی ہیں کوئی بات نہیں, کوئی حرج نہیں ہے. ہلکے ہوتے ہیں تو کیا اس میں, کیا مشکل کیا ہے اس میں؟ جو اس بارے میں علماء نے فتویٰ دیا ہے نا, جو بات کی ہے وہ یہی ہے کہ ہر وہ موزے جس پر آپ جس پر موزے کا اطلاق ہو, جس کو آپ جورب کہہ سکیں, تو اس پر مسا ہے. اب وہ شرطیں لگانا کہ جی وہ پھٹے ہوئے نہ ہوں یا بہت باریک ہوں, یہ ساری شرطیں اپنی طرف سے لگائی گئی ہیں, شریعت میں ایسا کچھ نہیں ملتا. تو بس شریعت میں یہ اگر مسا الجوربین ہے یا الخفین ہے تو آپ اس پر مسا کریں گے. جی پاؤں چھپا ہوا سمجھا نہیں میں. یعنی بالکل باریک اتنا کہ اس میں پاؤں نظر آ رہا ہے. اچھا تو ایسے ویسے بھی آج تک میں نے کوئی موزے دیکھے نہیں ہیں جس میں پاؤں نظر آ رہا ہو. تھوڑا بہت تو نظر آتا ہے اس کی تو خیر ہے, لیکن اگر پورا ہی نظر آ رہا ہے تو اس کو میرے خیال موزے نہیں کہیں گے, کچھ اور ہی چیز ہے وہ. جی ہاں اس کی حدیث آگے آ رہی ہے. سفر میں اگر کسی کے رکے ہوں تب بھی جمع انکسر پڑھنی ہے. ابھی ویسے سفر کا باب تو نہیں چل رہا, لیکن جی ہاں پڑھ سکتے ہیں. بالکل وہی بات نا کہ سفر جب کر لیا تو اب نماز ہے, چاہے آپ کسی کے گھر میں ہوں یا آپ کسی مشقت والے معاملے میں ہوں, تو آپ نے اس میں کسر کرنی ہے, یعنی کر سکتے ہیں. اچھا ماشاء اللہ تھوڑی سی دیر میں 20 میسج آ چکے ہیں سوالات. کچھ لوگ یہ حدیث کا انکار کرتے ہیں. کون سی حدیث؟ ابو سے پوچھ کر اگلی بار بتا دیجئے کون سی بات.
रुके हुए हाँ पहले वजू करें फिर सॉक्स पहने। आपके पास जो किताब है जिसमें हदीसुल आमश कौलुहु बिना सल्ला बिना खता उन लियनों का नौत भी अब्दुर्रहमान वला लखता जा मिन तदलीसुल आमश। हाँ ये मतलब शरह की बात है, ये उसके आपके मतन की बात नहीं है। यू विल सी आफ्टर मैरिज। अच्छा एक शादी तो हो चुकी है, अभी तक तो नहीं देखे। बारीक मौजों वाली बात मैंने आपको बताई है, जो तो जहां तक मुझे पता है ना इन मौजों का जो स्किन कलर के, देखे हैं मैंने, हमारे डायरेक्ट घर में खवातीन होती हैं तो स्किन कलर के जो मौजे होते हैं वो इतने बारीक नहीं होते कि आपको पूरा पाऊं ही नजर आ रहा है। ठीक है एक आध हिस्सा नजर आ जाए तो उसकी खैर होती है, उसको आप मौजा ही कहते हैं। अगर तो बिल्कुल ही पाऊं नजर आ रहा है तो वो उसको आप फिर यानी मोजे की इस्तलाह में नहीं ला सकते। अच्छा चले अब इस तरह का अगर मामला है तो यानी बिल्कुल ही जैसे कहते हैं ना बारीक और सी थ्रू यानी मुकम्मल आपका पैर नजर आ रहा है तो उसमें फिर जाहिर सी बात है यानी ये कहना दुरुस्त है, क्योंकि मोजे की जो इल्लत है ना, जो उसको मोजा कहा जाता है खुफैन, उसकी वजह ये है कि उसको लिफाफतुर रिजल यानी लिफाफा जो उसको छुपा दे पाऊ को, तो इस तारीफ से चूंकि ये बात हट गई है तो इसमें फिर आप बेहतर यही है कि आप उसको उतार के मसा करें। लेकिन जो वो स्किन कलर के जो सॉक्स वगैरह आते हैं जो हमारे मारूफ हैं उनमें तो जाहिर सी बात है मसा किया जा सकता है। आखिरी हदीस पढ़ लें फिर हमारा बाप खत्म हो गया और अभी आपने थोड़ी देर में वो जाना भी है। अच्छा आखिरी हदीस भी मुगीरा बिन शोबा से है, अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु खरज लिहाजतिहि, कि आप गए निकले कजा हाजत के लिए, फत्तबअहुल मुगीरतु बिइदावतिन, तो मुगीरा आपके पीछे चले बर्तन लेके, फीहा माउन उस बर्तन में पानी था, फत्तबाउ यानी आपके पीछे चलना पीछे चले, फिर जाहिर सी बात है आपने कजाए हाजत करने के बाद जब वापस आए वजू करने के लिए, फसब अलैही तो यानी मुगीरा ने उस पर यानी अल्लाह के रसूल पर पानी बहाया, आपने उससे वजू किया, हत्ता फरागा मिन हाजती ही, यहां तक कि आप फारे हुए अपनी हाजत से। ये जो पानी बहाना है ना पहली बार, ये अल्लाह के रसूल जो कजाए हाजत के बाद जो इस्तिंजा करना होता है, इस्तिंजा से मतलब ये कि एक इस्तिंजा तो आप जो कजाए हाजत के फौरन बाद करते हैं, उसके बाद जो आप हाथ वगैरह धोते हैं, ठीक है तो ये पहली बार जो जिक्र किया ना फसब अलैहि, इससे मुराद यानी कजाए हाजत के बाद जो हाथ वगैरह धोने होते हैं तो उस पर यानी मुगीरा ने वो पानी बहाया, हत्ता फरागा मिन हाजतिही कि अल्लाह के रसूल अपनी हाजत से फारिग हो गए, आपने सिंजा भी कर लिया और उसके बाद हाथ भी धो लिए, उसके बाद फतवद्दा फिर आपने वजू किया मुकम्मल वजू जो तरीका आप पढ़ चुके हैं, वमसहा अलल खुफैनी और उसके आखिर में है कि अपने मोजों पर मसा किया। सफर में अगर वहां रहने की जगह जैसे किसी बहन वगैरह घर हो तो भी कसर करनी है। जी हाँ कसर करनी है। कसर के बारे में बताए मैंने, जब सफर कर लिया ना आपने तो सफर से मतलब ये कि कसर करना आपके लिए जायज है। अब आप कसर करेंगे चाहे आप किसी के घर में हो, आपको कोई मुशक्कत ना हो, आराम से आप बैठे हुए हैं घर में एसी में तब भी आप कसर करेंगे, या अगर आप किसी मुशक्कत वाले सफर में है ठीक है तो वहां पर भी आप कसर करेंगे। हाँ मुद्दत का अभी तक सवाल तो नहीं हुआ, लेकिन मुद्दत में भी उलमा के कोई 20 के करीब अकवाल हैं कि कितनी मुद्दत में सफर की यानी नमाज आप पढ़ सकते हैं, तो उसमें बहरहाल इख्तलाफ तो है। ये तफसील सारी उस वक्त आएगी जब हम आगे किताबुस्सला शुरू करेंगे। क्या लड़की अपने महके में
कसर नमाज कर सकती है, अगर तो मैका जो है वो उसी इलाके में है, ठीक है, यानी जैसे कराची में है ससुराल और कराची में ही मैका है, तो वहां पे जाहिर सी बात है नहीं होगा कसर। और अगर किसी और इलाके में है, किसी दूसरे शहर में, तो उसमें भी, यानी वैसे थोड़े सा इख्तलाफ है उलमा का इसमें, उसमें भी बेहतर यही है कि उसके लिए कसर नहीं है। जैसे ससुराल लाहौर में है, ठीक है, और मैका जो है वो कराची में है, ठीक है, तो अब दोनों जगह उसने नमाज पूरी पढ़नी है। क्यों? क्योंकि सुकूनत दोनों जगह में, घर उसका दोनों जगह है, यानी ससुराल वाला भी घर है और मैके वाला भी घर है, तो वहां पे दोनों जगह पूरी पूरी नमाज पढ़ेंगी। अल्लाह आलम। फासले पर मुनहसर नहीं है, बस शहर से अलग हो जाए, शहर से निकल जाना, तो उस वक्त फिर सफर की नमाज हलाल हो जाती है। मौजू पर मसा करने में तो कोई इख्तिलाफ नहीं है, लेकिन जराबों में इख्तिलाफ है। इख्तिलाफ है, लेकिन उसमें भी हमने बताया राजे बात यही है कि जराब, यानी जो जो हमारे कपड़े के जो जराबे जिनको हम कहते हैं, उन पर भी मसा करना दुरुस्त है, तो उसका हमने सारा बता दिया। आगे यानी बाप भी आ रहा है, गालिबन आप लोगों के जो सिलेबस वाली किताब है उसमें तो नहीं है, लेकिन एक नुस्खे में इमाम नसाई की ये भी बाब मजकूर है, अलमसहु अलल जौरबैन, जौरबैन पर मसा, यानी अगला बाब अलमसहु अलल खुफैन फिस सफर है, और उससे अगला बाब मेरे पास अलमसहु अलल जौरबैन वन्ना अलैन, आप लोगों के नुस्खे में नहीं है वो, मैंने अभी देख रहा था। मैं जी हाँ, इस पर भी यानी मशायख उलमा के फतावा मौजूद हैं कि अगर मिसाल के तौर पे सफर में हैं और ख्वातीन के लिए मुमकिन नहीं है कि वो बाहर जाके नमाज पढ़ सकें, तो वो गाड़ी में ही नमाज पढ़ सकती हैं। मदीना के लिए जाते हैं तो रास्ते में कसर करते हुए जाएंगे, जी हाँ, रास्ते में जाहिर सी बात है अपने शहर से जब निकल गए तो अब जो आपका सफर शुरू हो गया, तो आप हर जगह अब कसर ही करेंगे। नानी के घर जाने पर भी कसर करेंगे, मुझे अब ये नहीं पता कि आपकी नानी का घर कहाँ पे है, लेकिन जाहिर सी बात है उसूल वही है, अगर शहर आपने छोड़ दिया तो कसर पड़ेंगे। मैं पढूं कौन सी हदीस तक आएगा एग्जाम में, कौन सी हदीस तक आएगा, जो आखिरी हदीस आपने पढ़ी होगी ना, यानी जब हमारी पढ़ाई मौकूफ होगी, ठीक है, खत्म होगी, तो उस खत्म होने वाले दिन जो आखिरी हदीस पढ़ी होगी आपने, उस आखिरी हदीस के आखिरी हर्फ तक इम्तिहान आएगा। सवालात आप लोगों के तो मेरे ख्याल एमसीक्यूज बनेंगे, तो वो इंशाल्लाह देख लेते हैं, अभी पता नहीं है कितने होंगे। कराची से खैरपुर तो दूर है ना, कहाँ खैरपुर, सखर के पास जाहिर सफर होगा, वो कसर होगा। चलेंगे अब ये कसर वाले जो है ना मामलात, ये इंशाल्लाह हम किताबुस्सलाम में इसको तफसील से पढ़ेंगे, एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए वक्त मिलेगा, जी हाँ वक्त मिलेगा, उससे पहले आपकी पढ़ाई बंद कर दी जाएगी। अभी आप लोगों ने जाना है नीचे शेख हुनैन के, जो उनका जो चल रहा है ना प्रोग्राम, तो उसमें आप लोग सब चले जाए। दो शहरों में घर हो और एक शहर में कभी कभी सफर करके जाओ तो वहां कसर होगी? नहीं, वहां पे इतमाम मुकम्मल नमाज, यानी अगर दो शहर में घर है ना आपके, घर का मतलब सुकूनत है, आप इधर भी रहते हैं उधर भी रहते हैं, उधर चाहे आप कम भी रहते हो, लेकिन चूंकि वो आपकी सुकूनत है, आपका वहां पे आपकी रिहाइश है, घर है, तो वहां पर आप पूरी नमाज पढ़ेंगे। जी ऑनलाइन भी है ना, ऑनलाइन भी चल रहा है, तो ऑनलाइन वाले भी और ऑन साइट वाले भी शेख हुनैन वाला जो दर्स है वो अटेंड करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका। अस्सलामु अलैकुम।